मेरा एक्शन है, आपका रिएक्शन कैसा होने वाला है ये बताइए। चलिए, सबसे पहले आप सभी पत्रकार बंधुओं को हमारी तरफ से जय भीम, जय भारत, जय संविधान। और आप सबका बहुत बहुत स्वागत, क्योंकि आज की जो ये कॉन्फ्रेंस है वो बहुत ऐतिहासिक कॉन्फ्रेंस है। क्योंकि आज मैं आपके सामने एक शायर या महज एक कार्यकर्ता के रूप में नहीं बैठा हूं, मैं आपके सामने उस यात्री के रूप में बैठा हूं जिसने अपने पैरों से वो रास्ते नापे हैं जो बाबा साहेब के सपनों तक जाते हैं। हमने देश में 2 महत्वपूर्ण यात्राएं की, जैसा कि आप सब लोगों ने सोशल मीडिया के माध्यम से देखा भी होगा। हमारी पहली यात्रा थी जिसको हमने डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की जन्मस्थली मध्य प्रदेश के महू से शुरू किया था, और उसके लिए हमने एक नारा लगाया था कि अम्बेडकरवादी नेता साथ में आओ। जितना हमने पर्सनली जाना कि बिखर के कभी भी हम लोग इस देश के हुक्मरान नहीं बन सकते हैं। हमारे जितने भी तमाम महापुरुष हुए उन्होंने भी यही कहा कि बिखर के कोई भी इस देश का शासक नहीं बन सकता, हम लोगों को एकजुट होना पड़ेगा। उस पदयात्रा में समाज के हजारों लोग हमारे साथ जुड़े, हजारों लोगों ने समर्थन किया। महू से यात्रा शुरू हुई, फिर महू से इंदौर, देवास, सीहोर, सोनकच्छ, भोपाल, विदिशा, खुरई, ललितपुर, झांसी, डबरा, दतिया, ग्वालियर, मुरैना, धौलपुर, आगरा, हाथरस, अलीगढ़, औरैया, फिरोजाबाद, बुलंदशहर, हापुड़, मेरठ, फिर गाजियाबाद, और उसके बाद लगभग 4.5 महीने के लंबे अंतराल के बाद हम लोगों ने दिल्ली जंतर मंतर पहुंचकर बहुजन एकता संकल्प महारैली का ऐलान किया। उसमें भी हजारों की संख्या में लोगों ने पहुंचकर इस बात पे सहमति जताई कि हां, इस देश के अम्बेडकरवादी नेताओं को भी एकजुट होना चाहिए। फिर हमने उसका दूसरा पड़ाव डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की चैत्य भूमि, जहां बाबा साहेब अम्बेडकर का अंतिम संस्कार हुआ था, वहां से हमने इस यात्रा का दूसरा पड़ाव शुरू किया, जो मुंबई से पुणे, नासिक, धुले, जलगांव, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वार्धा और नागपुर। हमने बाबा साहेब अम्बेडकर की कर्म भूमि और दीक्षा भूमि के संदेश को भी जोड़ने का प्रयास किया और हमारे नेताओं को एकजुट करने की मुहिम को और मजबूत किया। मैं आप सभी को, पत्रकार बंधुओं को, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से हम पूरे देश को यह बताना चाहते हैं कि आज मुझे अपना घर छोड़े लगभग 1 साल से ज्यादा हो गया है। मैं अपने घर नहीं गया हूं, क्योंकि ये रास्ता, जिस रास्ते को मैंने चुना, मैंने इसको अपना घर मान लिया। मैंने अपना सुख, अपना चैन, अपना आराम सब इस मूवमेंट, इस मिशन को समर्पित कर दिया। और हमारे साथ बहुत सारे साथी जो आज मंच पे भी आपको दिख रहे हैं, वो तमाम साथी हैं जिन्होंने इस यात्रा में समय समय पर वो मजबूती प्रदान करने का काम किया, वो समय देने का काम किया, जिसकी वजह से आज अभिषेक आप सबके सामने ये कॉन्फ्रेंस कर रहा है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात की, इन यात्राओं ने हमें एक सच्चाई सिखाई सभी साथियों को कि व्यक्तिगत आंदोलन से केवल एक चिंगारी, एक आग जलाई जा सकती है, लेकिन रोशनी तभी होगी जब हम सब मिलकर एक संघ खड़ा करें। आज अंबेडकरवादी नेता और संगठन अलग अलग नदियों की तरह बिखरे हुए हैं। कोई छोटी नदी है, कोई बड़ी धारा है, लेकिन अगर ये सब मिल जाए तो एक ऐसा समुद्र बन सकता है जिसे कोई रोक नहीं सकता। और यही हमारा संकल्प है, यही हमारा विजन है। हम चाहते हैं कि देश में राष्ट्रवादी, कल्याणकारी, अंबेडकरवादी संघ खड़ा हो, जो अनुशासित हो, संगठित हो, हर जगह मौजूद हो, लेकिन यह संघ बहुत अलग होगा। यह संघ सामाजिक होगा, पूर्णतः सामाजिक। इसका मकसद केवल सत्ता की भूख नहीं है, इसका मकसद सत्ता को साधन बनाकर बाबा साहेब अम्बेडकर के सामाजिक परिवर्तन और तमाम महापुरुषों के उस आर्थिक मुक्ति के आंदोलन को सफल करना होगा। यह संघ अंबेडकरवादी नेताओं का महागठबंधन बनने का भरसक प्रयास करेगा, ताकि बाबा साहेब अम्बेडकर का कारवां अधूरा ना रहे। साथियों, आज पत्रकार बंधुओं, आज हम लोग संगठन की कोई औपचारिक घोषणा नहीं कर रहे हैं। आज हम उस संघ की कोई औपचारिक घोषणा नहीं कर रहे हैं, बल्कि आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस सिर्फ एक सूचना है
कि आने वाली 23 सितंबर को दिल्ली के एनडीएमसी कन्वेंशन सेंटर में, जो यहां से बहुत नियर बाय है, जंतर मंतर के पास, वहां पे हम सब मिलकर इस विचार को एक संघ का रूप देंगे। वहां से यह आंदोलन एक नए अध्याय की शुरुआत करेगा। मैं दोबारा इस बात को दोहरा दूं कि 23 सितंबर देश के तमाम अंबेडकरवादियों के लिए बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि 23 सितंबर को डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने सयाजी बाग में बैठकर संकल्प लिया था कि जब तक मैं अपने समाज को इन जातिगत गुलामी की बेड़ियों से आजाद नहीं करा दूंगा, जब तक मैं चैन से नहीं बैठूंगा। लेकिन इस संघ की सबसे बड़ी पहचान क्या होगी? ये बात बहुत प्रकाश डालने वाली होगी, बहुत समझने वाली होगी। शायद ऐसा आज तक इस अम्बेडकराइट मूवमेंट में नहीं हुआ है। इस संघ की सबसे बड़ी पहचान होगी कि चाहे कोई हमारी आलोचना करे, चाहे इस संघ की आलोचना करे, लेकिन हमारी जिम्मेदारी कभी नहीं बदलेगी। यह संघ हर उस व्यक्ति के साथ खड़ा होगा जो अम्बेडकरवाद के लिए काम कर रहा होगा, जो उस विचारधारा के लिए काम कर रहा होगा, चाहे वो किसी भी पार्टी से हो, चाहे वो किसी भी संगठन से जुड़ा हो, किसी भी धर्म और जाति का हो। अगर उसका मिशन डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की आइडियोलॉजी और विचार को बढ़ाने की होगी, तो उसका संघर्ष हमारा संघर्ष होगा। आज तक आप सब लोगों ने भी देखा, हमने भी देखा होगा कि जो जिस पार्टी या संगठन में था, उसकी मदद उसकी मुश्किल में सिर्फ वही पार्टी और वही संगठन करता था। जब आज हम इसकी बहुत आवश्यकता महसूस कर रहे थे कि आज इस देश में एक ऐसे विचार, एक ऐसे विजन या एक ऐसे संघ की आवश्यकता है जो सबको समान लेकर खड़ा हो। सब लोग आपस में बटे हुए थे, आपस में मतभेद करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। हमारी वो मतभेद की दीवारें अब गिरेंगी और हमारी एकजुटता की एक मजबूत दीवार बनकर खड़ी होगी। हम ये साफ संदेश देंगे कि आपकी पार्टी अलग हो सकती है, आपका संगठन अलग हो सकता है, लेकिन अगर आपका मिशन अंबेडकरवाद है तो आपकी मुश्किल में हमारा साथ आपको हर जगह पे मिलेगा और हम आपके साथ पूरी मजबूती से खड़े होंगे। यही इस संघ की आत्मा होगी, यही वह परिवर्तन होगा जो शायद अब तक इस मिशन में अधूरा था। जितना हमने भी एनालाइज किया है कि अब तक ये बात इस मिशन के लिए अधूरी थी, लेकिन साथियों, इससे बड़ी बात ये कि सिर्फ संघ काफी नहीं है, क्योंकि संघ विचार फैलाएगा, विचारों को जोड़ेगा, लेकिन अन्याय का सामना करने के लिए संघर्ष भी चाहिए। इसलिए हम संघ के साथ साथ एक क्रांतिकारी संगठन भी बना रहे हैं। संघ होगा शांति का प्रतीक और संगठन होगा क्रांति और संघर्ष का चेहरा। संघ हमें अनुशासन देगा, संघ हमें दिशा देगा और संगठन संवैधानिक दायरे में रहकर आंदोलन करेगा। वो आंदोलन कब करेगा? जब बहुजन समाज पर अन्याय अत्याचार होगा, जब कोई दलित, पिछड़ा, वंचित, उत्पीड़न का शिकार होगा, जब संविधान पर हमला होगा, जब पेड़ पौधे और प्रकृति की हत्या होगी, तब यह क्रांतिकारी संगठन सड़कों पर उतरेगा। संघ हमारी आत्मा होगा, संगठन हमारी आवाज। संघ शांति का मार्ग दिखाएगा और संगठन क्रांति का, और जब ये दोनों साथ चलेंगे तभी यह आंदोलन अपूर्ण से पूर्ण होगा। आज तक यही होता रहा कि बुद्धिजीवी और आंदोलन अलग अलग चलते रहे। जैसा हम नौजवान हैं, हमने आंदोलन करते वक्त बहुत गहराई से इस बात को सोचा और समझा कि बुद्धिजीवी वर्ग हमेशा इस बात को कह के थोड़ा सा दरकिनार हो जाया करता था कि नौजवान जो है वो कभी भी उस धारा के साथ नहीं बह सकते जिस धारा के साथ हम लोग चलते हैं। तब हमने ये विचार किया कि बुद्धिजीवी